हाँ जी, अपने ब्रेकफास्ट में सुबह सुबह नाश्ता आ गया, एग विद ब्रेड और साथ में एक जूस। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू द चैनल विद अनदर एपिसोड। और आज का हमारा टूर है छांगा मांगा की तरफ। लास्ट टूर मुझे याद है कि हमने साइकिल पे 40 किलोमीटर राइड किया था और आज हम जा रहे हैं कसूर लाहौर के दरमियान में छांगा मांगा। यहाँ पे सामान बसेस के ऊपर रखा जा रहा है। अभी पेट्रोल लीडर्स बन रहे हैं और मैं भी पेट्रोल लीडर हूँ, राशिद मिनहास पेट्रोल लीडर। फाइनली कोई 1.5 घंटा लगा के हमने सामान बस के ऊपर लोड करवाया। अभी बसेस वगैरह रेडी हो गई हैं हमारी। अच्छा, अभी ये सिस्टम है कि हम अभी निकल पड़े थे लेकिन हमारी दूसरी बस थोड़ी मिसप्लेस हो गई है, उसके इंतज़ार में हम यहाँ खड़े हैं लाइलपुर के पास। तब तक जी कोई पानी शानी का अरेंज कर लेते हैं। अब यहाँ से ये वाले अभी हमने जो सामान रखा था थोड़ा सा अनटाई हो गया, उसको लगाने के लिए हम यहाँ उसको मजबूत करने के लिए हम उतरे। रास्ते में छोटे छोटे स्टॉप्स लेते जा रहे हैं। अभी हम आए हैं जड़ा वाला। अभी जी इस वक्त मैं मौजूद हूँ हेड बल्लो की रास्ते में, आ गया था कसूर के रास्ते में। और हमारा वैसे सफ़र पूरा आगे छांगा मांगा तक है, लेकिन रास्ते में भी ये हेड बल्लो के आगे बहुत अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है, तो थोड़ी बहुत हमने पिक्स उतारी हैं। और ये जी अपने सारे यूनिवर्सिटी स्टूडेंट तो पानी में उतर उतर के तस्वीरें उतार रहे हैं। अभी तो पानी वो बाकी काफ़ी ज़्यादा ठंडा पानी है इस वक्त। और मैंने तो बूट्स पहने हुए हैं, इस वक्त मेरा दिल नहीं कर रहा कि पानी के अंदर जूते उतार के जाऊँ। बाकी वो सारा जो आप ऊपर से देख रहे हैं जो सड़क बनी हुई है वो सड़क नहीं थी, एक तरह से इन्होंने ब्रिज बनाया हुआ है दो इलाकों को जोड़ने के लिए, इंटरलिंक किया हुआ है ब्रिज के थ्रू। और ये ऊपर सारा हाइड्रोलिक सिस्टम है इनों का। अच्छा जी, इस वक्त पानी के दरमियान में हो गया, पानी का फ़्लो काफ़ी ज़्यादा तेज़ भी है और पानी टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा ठंडा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें जी बिल्कुल करीब आ गए और पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है। अब जी हमारे सीनियर्स हमें वापस बुला रहे हैं और हम जा रहे हैं वापस। अल्लाहु अकबर, सीटियाँ महीने लग गई हैं। तो होता नहीं आना। हाँ, शूज पहन रहा था, वीडियो में लगा दिया। तो ये भी ये देखें, ये दो भी। जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ। ये हमारे ग्रुप सेक्रेटरी साहब हैं, ये जौन से हैं खिजर साहब आ रहे हैं जी, दोबारा आ गए जी प्रेस सेक्रेटरी साहब पे। और ये हमारे उस्मान साइम साहब हैं, हम बुला रहे हैं, अब जा रहे हैं अभी। ये हमारे उस्मान साइम साहब हैं, सीनियर हैं एमफिल के। ये देखें। अभी जी यहाँ हमने बस में पीछे की तरफ केले रखे हुए थे तो इंजॉय चल रहा है साथ साथ। अभी जी छांगा मांगा की तकरीबन एंट्रेंस पे हम आ गए हैं। पूरे 3 बज गए हैं और स्टिल अभी गेट पे ही खड़े हैं। छांगा मांगा बात हो गई है, हमारी एक बस आगे चली गई है और हम अभी स्टिल गेट पे खड़े हैं। बच्चे सारे परेशान हैं पीछे के, कब उतरना है। फाइनली जी हम पहुंच गए हैं छांगा मांगा। अभी हम यहाँ कैंप्स लगाते हैं, पीछे की तरफ कैंप्स वगैरह लगाने हैं। फिर उसके बाद आपसे फ़ोन से बात करेंगे रास्ते में क्या क्या देखा, किधर से गुजरे। कैंप्स वगैरह सबने अपने लगा लिए हैं तो मैं भी अब बस अपना बैग उठा के कैंप की तरफ जा रहा हूँ। बाकी ये वो सबके कैंप लगे हुए हैं।
अभी जी सबके कैंप्स लग गए हैं और बस खाना रेडी हो रहा है उस साइड पे, वो सामने की तरफ खाना रेडी हो रहा है, खाना खाते हैं। और सबने मतलब टेंट पिचिंग भी अपनी कर ली है, बस अभी खाना वगैरह बन रहा है, डिनर करते हैं। फिर उस पर स्किट्स होनी है, स्किट्स में बहुत मज़ा आने वाला है, स्किट करेंगे और आपको भी दिखाऊँगा स्किट कैसी है। यहाँ पे जी खाने की तैयारी हो रही है और तमाम फ़ॉरन मेम्बरान खाना अरेंज कर रहे हैं। बाकी अच्छा खाना खा लिया तो अभी मुझे याद है कि व्लॉग मेरा बना रहता है। तो ये थी बिरयानी जो कि अंकल ने बनाई थी, बावर्ची ने। अब फाइनली जी तैयारी हो रही है बॉनफायर की और यहाँ हमने बल्कि हमारे जो लीडर हैं उन्होंने एक स्ट्रक्चर सा बना दिया ट्रायंगल का, तो इसमें हम आग लगाएंगे। कौन आया इतनी रात पता नहीं कौन आ जाता है, सुकून ही नहीं है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਜਵਾਈ ਹੁੰਦੇ ਕਿਦਾਂ। ਓ ਜੀਜੂ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਬੜੇ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਆਏ ਜੀ। ਬਸ ਪਰਾਂ ਹੋ ਜਾ ਤੂੰ। ਨਹੀਂ ਜੀ ਘਰ ਦੇ ਕਿੱਥੇ ਮਰੇ ਸਾਰੇ? ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਕਿਤੇ ਪਏ ਹੋਣਗੇ। ਹਾਂ ਜਵਾਈ ਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਵੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਿਉਂ ਕਹਦਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਬਾਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੈ ਜਵਾਈ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਆ ਹਮਾਰੇ ਵਾਲਾ अपडेट ही कर दे रक्षा रक्षा बस तेरे मुंह ही पुੱਤ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਚਵਲਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਲੱਗ ਕੋਰ ਆ ਜੀ ਗੱਲਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿ ਸਿੱਧੀਆਂ ਜੀਆਂ। ਘਰੇ ਪਰੋਣਾ ਆਵੇ ਤੇ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਪੁੱਛੀਦਾ, ਉਹ ਜਾ ਬੋਤਲ ਲੈ ਕੇ ਆ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬੋਤਲ ਲੈਣ ਜਾਣੀ ਹੈ? ਹਾਂ ਲੈ ਜਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਵਾਈ ਹੁੰਦੇ ਫਰਿੱਜਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਨਾਲ ਭਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਵਾਰੀ ਲੈਣ ਜਾਣੀ। ਮੈਂ ਰਹਿਣਾ ਓਏ ਰਕਸ਼ਾ ਰਕਸ਼ਾ ਹੇ ਜੱਟਾ ਵੀ ਮਸਲਾ ਹੈ। ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਬੋਤਲ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ, ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਨਾ ਜਰਾ ਪਿੱਛੇ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵਿਆਹ ਦੇ ਦਿਨ ਲੈਣ ਕੌਣ ਗਿਆ? ਅੱਬਾ ਤੇ ਤਾਇਆ। ਵਿਆਹ ਤੇ ਵੀ ਉਹੀ ਜਾਣਗੇ। ਓ ਰਕਸ਼ਾ ਕੀ ਆਇਆ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਆ ਗਿਆ ਅੱਬਾ, ਐਡੀ ਉਮਰ ਦੇ ਲੈਣ ਜਾਣ ਦੀ ਕਬਰ 'ਚ ਲੱਤਾਂ ਇਹਦੀਆਂ। ਪਰਾਂ ਹੋ ਜਾ ਜਵਾਈ ਦੀ ਅਨਕੀ ਤੋੜਦੀ ਆ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਮੰਨ ਲਈਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਦੱਸੋ ਆ ਕਾਰਡ ਕਿਨੇ ਛਪਵਾਇਆ? ਆ ਦੇਖ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਅਮਜਦ ਫੀਸ ਗਾਉਂਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ, इमरान साहब का नाम, दाऊद साहब का नाम, मेरा नाम कितना है? वो बख्शी ने छपाया तो गलती हो गई, मेरा नाम स्प्रिंट हो गया। होना ही मेरा जीजू जीजू और रक्षा रक्षा नहीं नहीं रक्षा ये एंबुलेंस में बनने है बस तेरे मुंह नु निका ना चवला ने मुंह ला के रख तुम यार ले आ पैड़ा चोरी की भाई ये दोस्तों अच्छा तो यार है अपना अफसर है यार बरात बंदे कितने जाने? 200 बरात 200 बंदा जाएगा और ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁੜੀਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸਾਨ ਆ ਕਿ ਕੀ ਆ ਤੁਸੀਂ? ਬੰਦੇ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਾਣਗੇ, ਇੱਕ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣਗੇ? ਕਿੰਨੇ ਜਾਣਗੇ? ਬੰਦੇ ਜਾਣਗੇ 100 ਤੇ 99 ਬੰਦੇ ਤਾਂ 199 ਹੀ ਨੇ ਪੁੱਤਰ। ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀਜੂ ਜੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜੀਜੂ ਗਾੜੀ ਬੋਤਲ ਪੀਣੀ ਤੂੰ, ਬੋਤਲ ਗਾੜੀ ਪੀਣੀ ਤੂੰ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸੱਤ ਭਾਈ ਹੁੰਦੇ ਕਿਵੇਂ ਨੇ? ਬੋਤਲ ਗਾੜੀ ਪੀਣੀ ਤੂੰ ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਗਾੜੀ ਗਾਟ ਨਾ ਗਾਟ ਨਾ ਚਪਾਣਾ ਤੂੰ ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦੇ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ? ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਓ ਬੰਦੇ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ? ਦੱਸ ਭਾਈ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ। ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਓ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਕਾਰਡ ਤੇ ਨਾਲ ਲਿਖਾਓ, ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਣਾ ਹੋਰ ਤੂੰ ਨਾਮ ਲਿਖਾ ਨਾਲ ਜਵਾਈ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਜਵਾਈ ਹੁੰਦੇ ਕਿਵੇਂ? ਜੀਜੂ ਮੇਰਾ ਲਿਆ ਖੋਤਾੜਾ ਚੋਰੀ ਕੀਤਾ ਓਏ। ਆ ਕੌਣ ਆ? ਆ ਕੌਣ ਆ? ਇਹ ਨੌਕਰ ਹੈ ਜੀ। करने मारा कितना मारा की ये तू रात गल सुनी आखिरी वाली तनखा कद लाई सी
2 महीने पहले मेरा बंदा बड़ी माई गड्डी फिर गड्डी मैं नहीं छड़ना चक्का बैठ अभी कंजरा थानू कोई कुछ कहेगा किधर का नौकर इधर नु गया जी चलिए भी चोरी कितनी बंदा लोरे कौन है वो चोर है हां जरा पुलिस को पता चोरी कितना बैठे सर जी पूछो बैठे ओ थल्ले बे चोर है के साहब है थल्ले बे कितना तेरा पढ़ा लिखा जी बोला है ओ दासी की ना दस मेनू एक कितना कॉन्फिडेंस ना दस सादा की ना तेरा आवाज भी कट लगी मोहम्मद कीम तो जी यहाँ पे सारी परफॉर्मेंसेस हो गई हैं और अपने लीडर साहिबान वहाँ बैठे हुए हैं, थोड़ा सा डिस्कशन कर रहे हैं और अभी सारे जो हैं मेंबर्स अपने अपने कैंप्स में चले गए हैं। हमारा भी ये वाला कैंप है ये। अच्छा, इस पूरे टूर में मैं एक चीज़ बहुत ज़्यादा नोटिस कर रहा था कि मेरे जो शक्ल की हालत है और जो बालों की हालत है बहुत ज़्यादा, पहली दफ़ा ऐसा कोई व्लॉग बना रहा हूँ जो बहुत ज़्यादा ख़राब हुई पड़ी है। खैर अभी कुछ कैंपिंग के हालात ऐसे हैं कि ऐसे शक्ल पे इतना फोकस ही नहीं कर रहा, तो बस आप लोगों ने व्लॉग देखना है, लाइक सब्सक्राइब भी करना है, बस इस तरह ही है, ठीक है। अभी के लिए फिर गुड नाइट। The next day. भागो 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 भागो, मॉर्निंग वॉक। अभी जी सुबह की हो रही है तकरीबन 6 बज रहे हैं, नमाज वगैरह पढ़ ली। अभी अपनी टीम राशिद मिन्हाज पेट्रोल खेलने लगी और ये अपने टीम के मेंबर्स हैं सारे, तो उम्मीद यही करता हूँ कि जीतेंगे। जी गुड मॉर्निंग हो गया सबको जी दोबारा से। तो अभी इस तरह के हमने सुबह नमाज़ पढ़ी और फिर उसके बाद हमने रनिंग की, फिर उसके बाद हमारी एक्सरसाइज हुई। अभी पीछे कुछ गेम्स चल रही हैं, हमारा भी टग ऑफ वार का मुकाबला हुआ है। अभी इस तरह के जहाँ हम रह रहे हैं, जिस रेस्ट एरिया में रह रहे हैं, हमारे आसपास बिल्कुल आसपास एक प्रॉपर ना वो बाढ़ सी लगी हुई है, तो उधर पीछे की तरफ सारा जंगल है और ये एक तरह से सारा रेस्ट हाउस है, पीछे रेस्ट हाउस बने हुए हैं। बेसिकली वो सामने सबसे पहले इसकी एंट्रेंस है, फिर उसके बाद यहाँ कुछ टक शॉप बनी हुई है जो कि मेरे ख्याल से अभी नहीं चल रही। फिर ये साइड पे कुछ प्लेइंग एरिया है और वो पीछे करके, बिल्कुल पीछे करके बहुत बड़ा पूल बना हुआ है। तो ये उस वक्त जो रनिंग कर रहे थे जहाँ पे वही वाला पूल है। अभी हमें किसी अलग से ग्राउंड में लेके जा रहे हैं, वहाँ कह रहे हैं कि आपने ट्रेजर हैंड करना है। तो आई डोंट नो कि अब किस तरह का गेम होने वाला है। तो वैसे फ़्रेश हो गया हूँ सुबह की निस्बत काफ़ी ज़्यादा, अभी मुँह वगैरह धोया है, दांत वगैरह ब्रश किया। तो ये गेम के बाद हमारा नाश्ता होगा और अभी जाते हैं बाकी बस।
अभी जी ट्रेजर हंट की गेम चल रही है और हर बंदा पाकिस्तान का लेटर ढूंढने की कोशिश कर रहा है। मुझे भी 3 मिल गए। फाइनली हमारी टीम को इस वक्त 3 मिल गए। और कोशिश कीजिए जा रही कि मिले तो आई थिंक 8 लेटर हैं और 3 में हो गए, हमारे पास हो गए 4 हो गए 4। लकड़ी पकड़ी क्या करी जा रहे हो यार, क्या ढूंढ रहे हो? ऑलमोस्ट सारे लेटर हो गए, बस हमारा टी रह गया। टी बहुत ज़्यादा अभी थोड़ा सा हिंट मिला कि या तो दरख्तों में है और या तो इस मैंने जो इस साइड का एरिया ना इधर ही है। यार ये टी किधर रह गया, इतना मुश्किल हो गया, टी बस नहीं मिल रहा। तो बस टी मिल गया, बहुत सारा कम्प्लेक्स हो गई है गेम। चलें जी, रोटी का भी शुक्र है, मतलब कि आवाज़ दे रही है। मुझे तो लग रहा है रोटी नहीं देनी इन्होंने। तो अभी जी नाश्ते का इंतज़ाम हो गया, पराठे हैं और चने हैं। ये सारे बैठ गए हैं मेंबर्स। तो हम हैं सर्विंग टीम में, जुकनैन साहब फॉरम मेंबर जितने भी हैं सर्विंग टीम में। हम आज सब फोटोग्राफी कर रहे हैं। और तो आप लोगों ने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जो आप लोगों को जिस ट्रैक पे लेके जाया जाएगा अपने ट्रैक पे रहना है और इधर उधर नहीं होना, सही है? क्योंकि ये जंगल है, अगर आप लोग यहाँ से इधर उधर होंगे घूमेंगे तो मुश्किल हो जाएगी। ट्रैक पे सिक्योरिटी होगी, अगर सिक्योरिटी नहीं होगी तो कोई भी आपका रद्द बदल इंतजाम करेंगे, सही है? ट्रैक पे, ट्रैक से इधर उधर नहीं होना जी। अच्छा, खाने के बाद ही हमें कम्प्लीमेंट्री टी दी गई है। अभी तो काफ़ी ज़्यादा गर्म है, थोड़ी सी ठंडी होती तो मैं आगे ये नाला है, ध्यान से किनारे किनारे आप आ रहे हैं, थोड़ा सा इधर को हो जाए, इधर को ऊपर आ जाए, आप लोग पीछे हो जाए। नजर आ रहा है इधर के, ये लग रहा है सांप है। नहीं सांप दूर है, कितने में ऊपर है। ध्यान से आजो ऊपर आजो ऊपर नीचे बैठ के ऐसा इधर हो जाओ और नीचे और लाइट देनी है, हार जाना और नीचे। चलो इतना नीचे लग जाना है। ओके निकल गई आज यार कैसा बंदा हमारे साथ है। अभी अपनी जंप लगाना है, आगे चल जंप मैं 1 2 3 को हाँ 1 2 3 जंप। चलो जंप करो यार, जाना नहीं है आगे जंप लगाएं 1 2 3 यार लगाएं जंप। नहीं यार वो ऊपर पाँव ऊपर रखो, पाँव ऊपर चलो ध्यान से चलो खड़े हो जाइए, खड़े हो जाओ। वाओ आप ब्लैक शर्ट, आप जंप कर दो आप सब जा रहे हैं आगे। किस तरफ पे जाए? आगे आए ऊपर जाना है। देखिए आगे बंदा है यार बैठा हुआ है यार, उसको भी देखना है। बंदा कुछ कर रहा था। चलो जंप हैवी वाला जंप जंप पे आगे दोनों को थोड़ा सा ये थोड़ी सीढ़ियाँ लंबी है तो आपने ध्यान से थोड़ा सा पाँव को रखना है। हाँ आप थोड़ा सा स्लाइड ले सकते, स्लाइड ले बैठ गए, थोड़ा सा आगे हो जाए। चले स्लाइड ले आगे, ध्यान से, आगे दरख्त भी है तो आपने साइड लेके थोड़ा सा सीधा करा। चलो स्लाइड ले, चलो आप आगे चले।
अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून एवरीवन। कल रात हम आए थे छांगा मांगा और फैसलाबाद से हम प्रॉपर एक यूनिवर्सिटी के टूर में आए थे। रात से हमारी कुछ स्काउट्स की एक्टिविटीज़ जा रही थी, फिर हमने उसमें कैंप फायर किया, बहुत से गेम्स किए और इन एक्टिविटीज़ के चक्कर में मैं भूल गया था कि आप लोगों के साथ व्लॉग भी शेयर करना है। तो खैर अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरा इधर आने का मकसद क्या था, हम किस एरिया में आए हैं और इसकी बेसिकली क्या हिस्ट्री है, किस बेसिस पे बना था और इसका क्या डायमीटर है, इसका कितना रकबा है। तो बेसिकली मैं आया हूँ इस वक्त छांगा मांगा लाहौर और कसूर के दरमियान में पड़ता है ये। तो इसका एरिया टोटल 12,000 एकड़ पे है। इससे पहले जो एग्जिस्टिंग एरिया था जो ख़त्म हो गया वो 25,000 एकड़ पे था। इसको तकरीबन 1867 में बरतानवी हुकूमत ने बनाया था। तो मकसद क्या था कि जब यहाँ करीबी रेलवे लाइन है, पहले ट्रेन का जो चलने का प्रोसीजर होता था वो ईंधन पे चलती थी ट्रेन हमारी, उसमें लकड़ी डालते थे। तो ये मसनूई जंगल बेसिकली हमारे ईंधन के लिए ही बनाया गया था, इसकी ताकि फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए ट्रेन्स को कि वो यहाँ रुकें, अपना स्टॉप लें, ईंधन अपना रिफ़िल करें और दोबारा अपने नेक्स्ट सफ़र की तरफ चले जाएँ। तो ये पाकिस्तान का लगाया जाने वाला सबसे बड़ा आर्टिफिशियल फॉरेस्ट है एक तरह से, और इसको इसी मकसद के लिए यूज़ किया जा रहा था। लेकिन फर्दर जब 19th की सेंचुरी आई, इसको एक प्रॉपर टूरिस्ट प्लेस का नाम दे दिया गया। यहाँ टूरिस्ट आने लग गए और जितने भी आसपास के एरियाज़ हैं वो इस जंगल से इतना अट्रैक्ट हुए, इन्होंने यहाँ सारा कैंपिंग स्पॉट्स बना दिए। आसपास यहाँ इन्होंने जो बच्चों के खेलने की जगह, स्विमिंग पूल, रेस्ट हाउस, ये सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ रिबिल्ड कर दी ताकि टूरिस्ट अट्रैक्शन भी एक तरह से बढ़े और जो मुल्क की इकनॉमी को भी सपोर्ट मिले। तो लेकिन अब मुझे इस बात से काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट हो रही है कि मैं अभी 2025 में आया हूँ यहाँ, तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ तकरीबन 10-12 सालों से कोई आया ही नहीं, क्योंकि यहाँ जो कैंप्स हैं उन पे इतनी इस वक्त इतनी ज़्यादा कह लें कि धूल मिट्टी आई हुई है, ना कोई प्रॉपर इधर वो है फैसिलिटी प्रोवाइड है, बस पानी है, वॉशरूम है। और साथ अभी आप देख सकते हैं कि पीछे की तरफ मशीन भी अभी वर्क कर रही है, तो वो सारा रिस्टोर कर रहे हैं एक तरह से। तो लग तो ऐसी रहा है कि तकरीबन इंशाल्लाह आने वाले सालों में दोबारा इसे एक अच्छा सा टूरिस्ट स्पॉट दे दिया जाएगा। लेकिन अभी तक स्टिल नो टूरिस्ट प्लेस, नो टूरिज़म इधर हियर एंड नो एवरीवन। हम इधर रात आए थे, वो पीछे जो आप ग्राउंड देख रहे हैं वो हमारी यूनिवर्सिटी की बसेस खड़ी हुई हैं दो, तो तकरीबन 100+ स्टूडेंट्स आए थे। उन्होंने आके रात स्टे किया, कैंप्स लगाए, बहुत इंजॉय किया। खैर वो इंजॉयमेंट हमारे अलग एक्टिविटी थी, वो भी मैंने परफॉर्म की, लेकिन उस भी मैं वेट कर रहा हूँ। सामने की तरफ पीछे से वो एक रोड जाती है, उधर हमारी एक हमने बुक करवाई है बग्गी कह लें उसको, गोल्फ कार्ट कह लें, ये देख सकते हैं आप। तो इसमें हमने जाना है आगे जंगल टूर पे। छांगा मांगा का जितना भी बेसिकली करीब का जितना हो सके उतना ये विज़िट करवाएंगे। कुछ लड़के हो आए और मेरी बारी अभी नेक्स्ट पे, तो तकरीबन आई थिंक 5-10 मिनट तक वो आ जाती है। तो ये थी छांगा मांगा की डिटेल हिस्ट्री, बनाने का मकसद क्या था और अब इसकी हालात क्या हैं। खैर काफ़ी ज़्यादा यकीन करें सीरियसली काफ़ी डिसपॉइंट किया इस जगह ने मुझे कि इतनी प्यारी जगह है और इसे इस हालात में रखा गया। मैं ज़रा आपको थोड़ा सा आगे जाके दिखाता हूँ कि इस वक्त क्या इसके हालात हैं। मैं आपको ये चीज़ें दिखा रहा हूँ, जिस तरह ये एक प्रॉपर एक ब्रिज टाइप बना हुआ था, ये भी सारा इन्होंने तोड़ दिया है। उसके अलावा ये जो सारा एरिया आप देख रहे हैं वो सामने एक जो स्केटिंग के लिए होता है, जो बच्चों के स्केटिंग के लिए बना होता है रिंग, वो भी सारा ख़राब हुआ पड़ा है ये सारा। उसके अलावा वहाँ काम हो रहा है। तो ये काफ़ी चीज़ें डिसपॉइंट की हैं कि इतनी प्यारी टूरिस्ट प्लेस है और यहाँ कुछ है ही नहीं ना। खैर ये सबसे ज़्यादा इधर जो चीज़ रीबिल्ड की गई, जिस पे सबसे ज़्यादा मुझे लग रहा है पैसा लगाया गया, वो है ये वाला रेस्ट हाउस। ये बहुत प्यारा बना हुआ है, शायद ये कोई कह लें एक किसी बड़े चेयरमैन के लिए होगा या किसी बड़े बंदे के लिए इन्होंने रेस्ट हाउस मुख्तस किया हुआ है। खैर ये बहुत प्यारा रेस्ट हाउस है। इसके अलावा फर्दर यहाँ कुछ फार्मिंग हो रही है और मैं ज़रा आपको आगे जाके इसका थोड़ा सा दिखाता हूँ कि इसकी जो फ्रंट साइड पे क्या है। फ्रंट साइड पे इसके ये देखें अबेंडेंड है सारा, वो आप वहाँ देख सकते हैं, ये सारा टूटा हुआ है। ये हालात हैं छांगा मांगा, एक प्रॉपर टूरिस्ट प्लेस जहाँ पे टूरिज़म होनी चाहिए, लेकिन इस वक्त यहाँ कह लें कि पाँव भी देख के रखना पड़ रहा है कि पाँव ना मुड़ जाए इस तरह की ईंटों पे चढ़ते हुए। बाकी ये माशाल्लाह से किसी ज़माने में मेरे ख़्याल से एक
बड़ा ही प्यारा एरिया हुआ करता था, लेकिन अभी इसके हालात ही हैं। तो वो सीन था जहाँ मैं रिकॉर्ड कर रहा था। बाकी ये है बिहाइंड सीन, सारे स्काउट्स अपने इधर बैठे हुए हैं, वेट कर रहे हैं कि कब वो गोल्फ कार्ट आती है, वो बगी आती है, तो हम उसमें जंगल के विज़िट के लिए जाते हैं जी। वो गोल्फ कार्ट कह लें या बगी कह लें, जो कि मतलब कि टूर लेके जा रही है, छोटा सा टूर फॉरेस्ट की तरफ। और ये TDCP आई थिंक कोई गवर्नमेंट का अदारा है जिसमें ये प्रॉपर विज़िट करवा रहे हैं। तो अभी हमारी बारी है, देखते हैं। ये देख लें, एक ब्लॉगर हमें यहाँ मिल गया। अच्छा, अभी इस तरह है कि हमारी जो गोल्फ कार्ट है या जो भी बगीच टाइप थी, उन्हें हमें यहाँ स्टॉप लेके दिया है। तो ये है जी छांगा मांगा का जंगल। तो बैम्बूज के ट्री लगे हैं यहाँ। बाकी अच्छा जी, जंगल का विजिट हो गया। तो सीट नहीं मुझे मिली, इस वजह से इधर ही बैठना पड़ा। तो जंगल में कुछ इतना खास नहीं था, ना वाइल्ड लाइफ थी। वक्त हुआ जाता है वापसी जाने का। हमने इंजॉय किया, बाकी बैठ के बस में बताता हूँ। तो एक बस चली गई है, दूसरी बस में बैठने और निकलते हैं। अच्छा जी, अभी हमारा स्टॉप था जड़ावाले में, और मतलब ये बस रेस्ट ही था। तो अब टूवर्ड फैसलाबाद जा रहे हैं। और मेरे ख़्याल से तकरीबन 40-45 किलोमीटर रह गया। हमें हो गया कोई 1.5-2 घंटे हो गए। हम मगरिब से पहले निकले थे और अभी ईशा का टाइम होने वाला है। तो फाइनली जी आ गया हूँ वापस, और इस वक्त हालत कुछ ऐसी हुई पड़ी है। और अगर दिखाऊँ तो मेरे वाइट बूट थे, अस्तगफिरुल्लाह। बाकी बची हुई जो बातें सुबह फ्रेश होके करेंगे। अभी ज़रा थोड़ा सा कह दें थकावट भी हुई पड़ी है, वापस अभी हौसला है।